सुना आपने? क्या ये सारे खांसी के आवाज़ आपको एक जैसे सुनाई दे रहे थे? नहीं, राइट? हालांकि ये अलग अलग लोगों के वॉइस रिकॉर्डिंग्स है, पर क्या आपको पता है जो खांसी है, जो कफ है, वो कई तरह के होते हैं। बहुत टाइप्स के कफ होते हैं। इसीलिए कोई भी कफ को ट्रीटमेंट करने से पहले ये ज़रूरी है जानना कि ये किस टाइप का कफ है, किस टाइप की खांसी है। डिटेल में बात करेंगे आज खांसी के बारे में, और आप बने रहिए मेरे साथ वीडियो के एंड तक। है गाइस, दिस इज चिरंजीव एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कोल्ड या फ्लू होने के बाद खांसी होना एक आम बात है। खांसी को बेसिकली हम दो तरह में डिवाइड करते हैं। एक है ड्राई कफ, जिसको अनप्रोडक्टिव कफ कहते हैं, और एक है वेट कफ, जिसको प्रोडक्टिव कफ कहते हैं। सिंस खांसी के टाइप्स दो बेसिक अलग अलग तरह के हैं, तो इसीलिए खांसी का जो ट्रीटमेंट है वो भी अलग अलग होते हैं। वेट कफ को इसीलिए प्रोडक्टिव कफ कहा जाता है क्योंकि उसमें म्यूकस का प्रोडक्शन होता है। जब वेट कफ में खांसी होती है तब गले के अंदर जो म्यूकस और स्पूटम रहता है, जिसको बलगम कहते हैं, खांसने के टाइम में वो मुंह में पाया जाता है, वो मुंह के अंदर आ जाता है। जनरली कोल्ड या फ्लू के वजह से अगर वेट कफ होता है तो कुछ ही दिनों में वो अपने आप ठीक हो जाता है। अगर कई हफ्तों तक वेट कफ ठीक ना हो, साथ में अगर पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ हो, सांस फूलने लगे, फीवर हो पेशेंट को, या फिर वेट कफ में जब मुंह में जो बलगम आता है उसका कलर अगर डार्क येलो कलर या फिर ग्रीनिश कलर का दिखाई दे, तो ये हो सकता है कि ये लंग इन्फेक्शन के वजह से वेट कफ हो रहा है। तो वैसे सिचुएशन में पेशेंट को डॉक्टर से एक बार कंसल्ट करना चाहिए और उसका फर्दर ट्रीटमेंट करवाना चाहिए। इसके अलावा निमोनिया, COPD, ब्रोंकाइटिस, GERD जैसी बीमारियों में भी प्रोडक्टिव कफ होता है। दूसरी तरफ जो ड्राई कफ है, जिसको अनप्रोडक्टिव कफ भी कहा जाता है, उसमें गले के अंदर इरिटेशन सा होता है। कई कई पेशेंट बोलते हैं जैसे गले के अंदर टिकल होने जैसा सेंसेशन हो रहा है, उसके बाद कफ होता है। पर हाँ, वेट कफ के जैसे ड्राई कफ में कोई म्यूकस या स्पूटम प्रोडक्शन नहीं होता है। जनरली कई सारे कारण हैं ड्राई कफ के, पर मोस्ट कॉमन रीज़न ये है कि सर्दी और जुकाम होने के बाद ड्राई कफ होता है। अस्थमा या ब्रोंकाइटिस के वजह से हमारा जो एयरवे रहता है वहाँ पे इन्फ्लेमेशन हो जाता है, स्वेलिंग हो जाता है, जिसके वजह से ड्राई कफ होता है। इसके अलावा एलर्जीज, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, इवन कोविड-19, ये सब ड्राई कफ को ट्रिगर करते हैं। अगर हम ट्रीटमेंट की बात करें तो सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि कफ क्यों हो रहा है, उसका रीज़न क्या है। अगर सर्दी और जुकाम के बाद ड्राई कफ होता है तो जनरली डॉक्टर इसमें कफ सप्रेसेंट देते हैं। ये सब दवाई में एक केमिकल एजेंट पाया जाता है जिसका नाम है डेक्स्ट्रोमिथर्फन। अगर अस्थमा की वजह से कफ हो रहा है तो हम अस्थमा को ट्रीट करते हैं एंटी अस्थमेटिक ड्रग ब्रोंकोडायलेटर से। अगर एलर्जीज की वजह से कफ हो रहा है तो हम एंटी हिस्टामिन देके एलर्जी को कंट्रोल करते हैं। अगर GERD कफ का रीज़न है तो हम एंटासिड्स देते हैं, प्रोटॉन पंप इनहिबिटर देके GERD को ट्रीट करते हैं। वेट कफ या प्रोडक्टिव कफ में जो दवाई दी जाती है उनमें एक्सपेक्टोरेंट्स रहते हैं। एक्सपेक्टोरेंट का मतलब ये है कि वो केमिकल जो बलगम रहता है, जो म्यूकस रहता है, उसको लूज करता है, सो दैट नेक्स्ट टाइम जब खांसी हो तो बहुत आसानी से वो बलगम एक्सपेल होके बॉडी से बाहर निकल जाता है। तो अगर पेशेंट को वेट कफ के साथ कोई इन्फेक्शन हो तो एक्सपेक्टोरेंट्स के साथ एंटीबायोटिक्स भी प्रिस्क्राइब किया जाता है। कि खांसी का ट्रीटमेंट तभी इफेक्टिव होता है जब आपका डॉक्टर आपके खांसी को सही तरह से पहचान ले और उसका कारण क्या है वो पता लगा ले। आई होप ये वीडियो से आपको आज कुछ ना कुछ तो सीखने के लिए मिला होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इसको लाइक कीजिए, लोगों के साथ शेयर कीजिए। आप अगर मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।